जन्म हितो दिखे मारा મને તો યાદ वो वाला पूरी अट्टी है अटना। A few moments later. रोज का ख्याल है वो बाहर आन बोले जाता ना ऊपर बात चालान काटे के रोज वगैरह फूकरो कब है ओ ब्रिज पे है क्या लोड नहीं ले गाड़ी पे पिकअप नहीं पकड़ी रही है क्यों पिकअप भाई साहब जाना